तो आइए देखते हैं एक साइंस का बेहतरीन क्वेश्चन जो लगभग सभी एग्जामों में आता है। क्वेश्चन क्या है हमारा, श्वसन के समय सीटी की आवाज आना कौन से रोग की पहचान है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अस्थमा। अस्थमा जो बीमारी होती है वो फेफड़े से रिलेटेड बीमारी होती है। देखिए यहाँ फेफड़े का डायग्राम बना हुआ है। फेफड़े में इसमें जो ब्रेंकियोल्स ट्यूब होती हैं इसमें एलर्जी के कारण श्वेलन आ जाती है। ये नॉर्मल ट्यूब है और ये अफेक्टेड ट्यूब है जो प्रभावित हो जाती है एलर्जी के कारण।